एडिटिंग भी हो जाएगी, गेमिंग भी हो जाएगी। जी शादी, मेरा 15,000 रुपये का बजट है और मुझे कोई अच्छा सा पीसी दिखाएं। 15,000 में आपको ये वाला पीसी मिलेगा। ये 6th जनरेशन का पीसी है HP का। ठीक है। 4 GB रैम होगी, i3 6th जनरेशन प्रोसेसर होगा। ठीक है। और 250 GB हार्ड है। 250। इसमें एडिटिंग वगैरह हो जाएगी? एडिटिंग भी हो जाएगी, गेमिंग भी हो जाएगी। अच्छा। अगर ज्यादा एडिटिंग और गेमिंग वगैरह करनी है अच्छे लेवल पे, इसमें 2 GB का कार्ड लगेगा 5,000 का। ठीक है। कंप्लीट रेडी हो जाएगा 20,000 में। जबर एडिटिंग भी कर सकते हैं और गेमिंग वगैरह भी कर सकते हैं। गेमिंग भी करें 15,000 रुपये में। और इसमें अपग्रेड की ऑप्शन भी है। अपग्रेड की ऑप्शन भी है, ठीक हो गया। कॉन्टैक्ट नंबर बताएं अपना। 0335 440 9964। ओके जी, ये कॉन्टैक्ट नंबर है।